कैसे कलर का है ढूंढो, वैसे कलर का। तो फ्रेंड्स देखिए इसमें डायनासोर, स्लाइम और इसमें डालने वाली चीजें रखी हैं और डब्बा खाली हो चुका है। ये उसको ऐसे ऐसे करने की चीजें हैं मिक्स, सही है। तो अभी ये सारे को तो लड़की है उसको क्या लगा अच्छा हाफ हाफ कर दे। तो चलो अब खोलते हैं। कौन सी लोगी? ओए हाय गाइस, अरे गाइस हमने सोचा ये टेबल यूज कर लें वरना नीचे का गंदा हो जाता है सब में और मम्मा से फिर डांट पड़ती है, इसलिए हमने सोचा टेबल यूज करें। तो देखें गाइस मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए मैंने लिया ग्रीन कलर। ओह गाइस ये देखिए गाइस, मेरी सबसे अच्छी होती है। काम किससे करेंगे? मुझे चाहिए। नहीं दो साइड में रखो, मैं भी। ये देखिए कैसे खेलते हैं, मैं चाकू से काटती हूँ। नो नो स्लाइम में खाने की चीज सुनिए, ये यूं करते हैं और ये यूं करते हैं, यूं पीस सकते हैं। ये देखिए गाइस मैंने स्लाइम को पकड़ लिया, मैं ये सब गाइस मैं इसके ऊपर अब डाल रहा हूँ कुछ, मैं हाथ में निकाल के डालता हूँ गाइस, क्योंकि फिर ये और इनको ये भी डालना ये देखिए गाइस अब मैं करती हूँ। बाय दे बाय। कितनी मम्मा? गाइस मैं तो थोड़ी थोड़ी डालती हूँ, आप लोग को हर चीज को मैं संभाल के रखती हूँ। हम यहाँ रखते हैं, इसका थोड़ा सा मिलाते हैं। रपट गई। अब मैं कुछ और डाल के दिखाऊं, ये देखिए क्या है। बॉल गिर गई। मेरी तो पूरी अंदर हो गई, देखिए। अब मैं ये डाल दूँ अपन दूसरी बॉल, कैसी आवाज आई? बहना आप रुक क्यों गई? पहले अपनी इसके मैचिंग का कलर का तो डाले। पर्पल अम्मा से डाल क्यों ऐसे? रोल लगा के हाइशा। अरे डाल क्यों नहीं दी गाइस? बाबा अभी कर रही थी, छोड़े गाइस। चलेगी कैसे? क्या फायदा, यही
रख दे रहे हैं, कोई इसका काम थोड़ी है। छोड़े, कोई फर्क नहीं पड़ता। ढक्कन डाल, ढक्कन डाल। ओ, इसके अंदर डायनासोर छुपा दिया है। तो वाला माया इसमें पू, मुझे पी मैं भी छुपा कमोन नहीं चाह रहा। मैं बूढ़ा हो जाऊंगा फिर भी ये अंदर नहीं जाना है। गाइस मैं डाल लेकिन मुझसे डर लग रहा है। रखते हैं वापस यूं करते हैं। फिर भी इसका ये नहीं अंदर जाने वाला। ये देखिए क्या है, इसका क्या है मुसीबत। मैंने वो पैक कर दिया। अब मैं दूसरी स्लाइड और गाइस देखें मैंने इसके अंदर इसकी मैचिंग का मैं तो कर रहा हूँ। अब मैं गाइस कौन सी करूँ आप बताएं। आपकी जो अच्छी होगी फिर भी छोड़े। मैं करूँगा येलो येलो। चले ये पहले बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। कैसे ये देखना खुल क्यों नहीं रहा। मम्मा ने भी ऐसे ही किया था। और हेलो किटी केक और स्ट्रीम पॉप्स ये सब है। खा नहीं सकती है तेरा है मम्मा, खा नहीं सकती। नहीं करते। गोल मटर अम्मी की रोटी गोल मटर, पापा का पैसा गोल मटर, हम भी गोल तू भी गोल, बाकी दुनिया गोल मटर। ये देखें ये हुआ। ये गाइस इसको मैं फैला दूं। ये मेरी मैंने बारी करी मम्मा। यूं किया यूं किया, गोल मटोल किया, रंबाड़ी किया, प्रेस किया प्रेस किया प्रेस किया, हर जगह से जार भी मोटा हुआ खींचते गए। इधर आए गाइस, आपको नीचे दिखाऊं। ये लंबी है आपने सुन ली जाने का तो अब मेरे से मैं से स्नैकिंग ये तो बात करने अम्मी की रोटी गोल गोल, पापा का पैसा गोल गोल, दादी की चूड़ियां गोल गोल, दादा का चश्मा गोल गोल, अम्मी की बेटा गोल मटोल, अम्मा का बेटा गोल मटोल, अम्मी की बेटी गोल मटोल। मुझे आती है। चले अब मैं दूर ये अरे वो दाद चले गाइस मैं थोड़ा से इसमें लेती हूँ। अरे डल जाए ज़्यादा जल्दी में डालूंगी ना। देखिए मैंने पूरे फैला दिए। चलिए अब मैं इसको बंद करके रख दी। चलिए अब मैं इसको यूं कर यूं करो भाई, हल्का करो, यूं करो भाई, हल्का। गाइस देखें कितना
रोटी गोल गोल, पापी की पैसी गोल गोल, मम्मी टिप्पी की गिल पिपीरी। देखिए गाइस, मैं इसको अभी लंबा कर, अब मैं इसको इसमें डायनासोर डालती हूँ। ये कौन से कलर है मॉम? है फिर भी ये नहीं लगी। हाँ अब लग गई। अब मैं इसको तक लाती हूँ। तो चलिए अब मैं ब्लू वाइट डालती हूँ। ओके, ये इसका ये होता है। देखिए ये है ना, ये इसका होता है। मम्मा हमें चिपकने वाली नहीं खाती, आप लोग को तो पता है। नहीं खाती। मम्मी की रोटी गोल गोल, पापा का पैसा गोल गोल, दादी की चूड़ियाँ गोल गोल, दादा का चश्मा गोल गोल, अम्मी की बेटी, अम्मा का बेटा गोल मटर गोल मटर। तो गाइस हमने दो डायनासोर पैक कर दिए हैं। अब चले हम अगली पे निकलते हैं। मैं भी अपनी वाली करती निकल जाओ। ये ब्लू कलर का आपको दिखाती हूँ। व्हाइट निकालना ना? नहीं, व्हाइट निकाल तो लिया कब का। हो गया। इसमें क्या डालूं? ये डालें? ये अच्छा नहीं लगता। ये हम बाद में डालेंगे, सबसे लास्ट डालते हैं। बाय। हम इसको अभी वापस मुझे भी थोड़ी सी चॉकलेट दे दे भाई। इसको अंदर करने दे भाई। मैं भी अपनी दोनों चॉकलेट ले आई। अब मैं इसको यूं करती हूँ। देखिए इस बच्ची की रेनबो है ना, इस बच्ची की रेनबो दिखती है। अगर ये सब मिलाकर हम करें ना, इनको लंबा लंबा हम मिला के करेंगे। हाँ सही है। तो चलेगा हम इसके अंदर डालना तो ब्लू कौन सा है मम्मा? पर्पल। हाँ कोई छोटा डायनासोर। मम्मा ये ले लो। मैं तुम्हारी जैसी रेड खोल रहा हूँ ना दुआ। देखिए गाइस, मैं इसको फोल्ड कर देती हूँ। मम्मा आप डाल लेंगी? डब्बा का है ये डब्बा, इसके हम डालते हैं। गाइस क्या डाल दिया? तू रेड खोलो। रेड मैं भी रेड खोल लूं। तो चल गाइस, अब उनकी देख। गाइस गलती से उल्टा मुल्टा हो गया है। उल्टा मुल्टा बुचिता गाइस ये देखें, ये मैं कहाँ लगा? तो हेलो आप आ जाइए। ये मैंने इसके अंदर डायनासोर डालने के लिए निकाला हुआ है। तो तीनों बॉल सब में डल गई गाइस। अब हम लोग डालते हैं ये दोनों, सिर्फ ये दोनों डालते हैं। सॉरी, ये हमने इसको किया
थोड़ा सा पुल करके खुल गया। मुझे भी टेक्निक आ गई। ये तो पहले अलग अलग हो जाओ। बासिल गिरा रहे हो सब नीचे। मैं साफ कर रहा था गाइस। ये देखें, यूं किया और यूं कचूमर निकाल दिया। मां मेरी भी दिखा दे। पिशक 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 पिशक। अब गाइस अब देखें, this is so awesome. चलो गाइस अब आखिरी वाला और शुरुआत भी कर लेते हैं। आखिरी कौन सी है? वेट वाइट। आखिरी वाले में तो सब डालना पड़ता है। श्योर गाइस, ये तो थोड़ी ज्यादा माँ गाइस अब खोलिए थोड़े से मजा नहीं आ रहा। थोकी स्लाइम अच्छी। छोड़ा भी नहीं। मम्मी इसके अंदर कौन सी डालूं? लड़को वाला कलर ब्राउन ऑरेंज। ऑरेंज मुझे बचपन से ही तो पसंद है। बचपन से ही तो पसंद है। गाइस मुझे लगता है मेरे हाथ गंदे हो गए। डॉक्टर अब मैं आपको स्लाइम पूरी निकाल के दिखवाती। अम्मा मेरी तो स्लाइम दिखवा दे। वाला
गाइस पहले अपने हाथ से तो निकाल लो। इसको हम पहले यूं करें। गाइस लग गई। चाकू से करते हमारा हाथ यूं करते थे। मेरे पेट में से आवाज आ रही इसमें डालते और डालेंगे। चल एक डाले। अरे जल जा। कितने सारे डाया नहीं करते, ज़्यादा निकल जाते हैं तो साफ कर कर इसमें डायनासोर डालते हैं। सही है भाई, भागने तो बंद हो गई है, चेन की आवाज़ खत्म नहीं हुई। बैठने आपको कैसी लगी हमारी वीडियो? अगर आपको अच्छी लगी तो इसको करिएगा लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर, और कमेंट में बताइएगा कौन अच्छा करता है।